लास्ट तक सुनना, रोना आ जाएगा। एक छोटा सा लड़का था, फटे कपड़े, पैरों में चप्पल भी नहीं थी। हर सुबह वो स्कूल के बाहर खड़ा होकर बच्चों को किताबों के साथ जाते देखता और मुस्कुराता था। उसकी ख्वाहिश बस इतनी थी कि वो भी स्कूल की ड्रेस पहनकर पढ़ाई करे। लेकिन किस्मत इतनी बेरहम थी कि उसके पिता मजदूरी करते करते बीमार पड़ गए और माँ बर्तन धोकर घर चलाती थी। किताबें खरीदना तो दूर, पेट भर खाना भी मुश्किल था। फिर भी वो लड़का हर दिन स्कूल की खिड़की से झांक कर बच्चों को पढ़ते हुए देखता और मिट्टी में लकड़ी से लिखकर अपनी किस्मत बदलने का सपना देखता। आंखों में आंसू होते मगर होठों पर मुस्कान रहती, क्योंकि उसे यकीन था कि एक दिन गरीबी मेरी पहचान नहीं, मेरी मेहनत होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।